उठने बैठने या चलने फिरने पर अचानक आपके घुटनों या अन्य जॉइंट से कट कट की आवाज़ आई हो। यदि ऐसा बार बार और लंबे समय से हो रहा है तो इसे नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। यह हड्डियों से जुड़ी कई समस्याओं का संकेत भी हो सकता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हड्डियों से कट कट की आवाज़ आने के 5 मुख्य कारण एवं उनका घरेलू इलाज। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें, यह जानकारी आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगी। और हाँ दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हेल्थ, आयुर्वेद और ब्यूटी टिप्स के ऐसे ही नए नए वीडियो लगातार देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करके ऑल ऑप्शन सेलेक्ट कर लें। वीडियो को अन्य लोगों से जरूर शेयर करें, लाइक करें, ये बिल्कुल फ्री है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हड्डियों से कट कट की आवाज़ आने के 5 मुख्य कारण एवं उनका घरेलू इलाज। हड्डियों से कटकट की आवाज़ आने के कारणों में नंबर 1 पर है कैल्शियम की कमी। हड्डियों से आने वाली इस कटकट की आवाज़ को मेडिकल भाषा में क्रेपिटस कहते हैं। यदि उठते बैठते या चलते फिरते समय आपके घुटनों या अन्य जोड़ों से इस तरह की आवाज़ लंबे समय से आ रही है, कमजोरी, थकान और जोड़ों में दर्द भी है, तो ऐसा कैल्शियम की कमी से हो सकता है। हड्डियों से आवाज़ आने के कारणों में नंबर 2 पर है चिकनाई या लुब्रिकेंट की कमी। चिकनाई, लुब्रिकेंट या जिसे आम भाषा में ग्रीस भी कहते हैं की कमी से जोड़ आपस में रगड़ खाते हैं, जिससे उठते बैठते समय कट कट या चरचराहट की आवाज़ आती है। हड्डियों से आवाज़ आने के कारणों में नंबर 3 पर है ओस्टियोआर्थराइटिस। ओस्टियोआर्थराइटिस गठिया का ही एक प्रकार होता है। इसमें उम्र बढ़ने के साथ साथ घुटने के जोड़ खराब और कमजोर होने लगते हैं। जैसे ही क्षतिग्रस्त घुटने का जोड़ गति करता है, उसमें कट कट या चटकने जैसी आवाज़ आती है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आज का प्रश्न आपको बता देते हैं। आज का प्रश्न है हड्डियों से कट कट की आवाज़ आने का क्या कारण है। नंबर 1 चिकनाई की कमी, नंबर 2 कैल्शियम की कमी, नंबर 3 ओस्टियोआर्थराइटिस और नंबर 4 ये तीनों। आपको कौन सा उत्तर सही लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हड्डियों से आवाज़ आने के कारणों में नंबर 4 पर है वात दोष का बढ़ना। आयुर्वेद के अनुसार जोड़ों के द्रव पदार्थ में जब वात दोष बढ़ जाता है तो द्रव में हवा के नन्हे नन्हे बुलबुले फूटने से कट कट और चट की आवाज़ें आने लगती हैं। बच्चों में अक्सर ऐसा होता है, कई बार यह सामान्य होता है, अपने आप ठीक भी हो जाता है। हड्डियों से आवाज़ आने के कारणों में नंबर 5 पर है खान पान और रहन सहन की गलत आदतें। देर रात को सोने, सुबह देर से उठने, लगातार एक जगह बैठे रहने, शारीरिक श्रम बिल्कुल न करने एवं जंक फूड के ज़्यादा सेवन करने से वजन बढ़ जाता है, जिसका असर घुटनों के जोड़ों पर पड़ता है और वो जल्दी घिस जाते हैं, जिससे उनमें तरह तरह की आवाज़ें आने लगती हैं। दोस्तों, ये तो थी हड्डियों से कटकट की आवाज़ आने के 5 मुख्य कारण। अब देख लेते हैं कटकट की आवाज़ दूर करने वाले घरेलू इलाज। हड्डियों से कटकट की आवाज़ को दूर करने वाले घरेलू इलाज में नंबर 1 पर है दूध, बादाम, अखरोट और अंजीर का सेवन। रात में 1 कटोरी पानी में 4-5 बादाम और आधा अखरोट और 1 अंजीर को भिगो दें। सुबह बादाम को छीलकर और अखरोट को बारीक पीस लें। इस मिश्रण को और 1 अंजीर को 1 गिलास दूध में उबाल लें और गुनगुना रहने पर पी लें। दूध, बादाम, अखरोट और अंजीर चारों कैल्शियम, गुड फैट और विटामिन से भरपूर होते हैं। हड्डियों में कैल्शियम और चिकनाई की कमी को दूर कर कटकट की आवाज़ को बंद कर देते हैं। हड्डियों से आने वाली आवाज़ को दूर करने वाले घरेलू इलाज में नंबर 2 पर है मेथी दाना भिगोकर खाएं। आधा चम्मच मेथी दाना को रात में आधा गिलास पानी में भिगो दें। सुबह दानों को अच्छे से चबाकर खाएं, ऊपर से इसी पानी को गर्म पानी मिलाकर पी लें। इससे कटकट की आवाज़ तो दूर होगी ही, जोड़ों के दर्द, सूजन और जकड़न में भी आराम मिलेगा। मेथी दाना एनाल्जेसिक, एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुणों से भरपूर होता है। कटकट की आवाज़ को दूर करने वाले घरेलू इलाज में नंबर 3 पर है भुने हुए चने, गुड़ तथा तिल के लड्डू। भुने हुए चने एवं गुड़ कैल्शियम, आयरन, प्रोटीन से भरपूर होते हैं, हड्डियों के लिए बहुत गुणकारी होते हैं। स्नैक्स के रूप में भुने हुए चने और गुड़ खाएं। सर्दियों में तिल और गुड़ के लड्डू खाना भी हड्डियों को मजबूत बनाता है, कटकट की आवाज़ और कैल्शियम की कमी को दूर करता है। हड्डियों से आने वाली आवाज़ को दूर करने वाले घरेलू इलाज में नंबर 4 पर है जोड़ों की मालिश। सरसों के तेल से हल्के हाथ से जोड़ों की मालिश करने से जॉइंट फ्लेक्सिबल बनते हैं, उनमें चिकनाई आती है, आवाज़ आना बंद हो जाती है। आयुर्वेद में इसके लिए महानारायण तेल आदि से अभ्यंगम थेरेपी की जाती है। कटकट की आवाज़ को दूर करने वाले घरेलू इलाज में नंबर 5 पर है योग, व्यायाम और वॉक। रोज व्यायाम, भ्रमण और योगा करने से हड्डियाँ फ्लेक्सिबल होती हैं, मजबूत होती हैं और उनमें जिस तरह की जो आवाज़ें आती है कटकट की, वो आना भी बंद हो जाता है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हमने देखे हड्डियों से कटकट की आवाज़ आने वाले 5 मुख्य कारण और साथ ही देखे उनके घरेलू इलाज। आशा है वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगी। तो कृपया वीडियो को अन्य लोगों से जरूर शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें यदि आप हेल्थ से रिलेटेड कुछ भी जानना चाहें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। धन्यवाद।